हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के खोजकर्ता को याद करने का सबसे आसान तरीका। चलिए ट्रिक को समझते हैं। और ईंट पर नाच, यहाँ पे ईंट ई से इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और टी से थॉम्सन हो जाएगा। इस तरह आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की खोज थॉम्सन ने किया था। अगला है प से प्रोटॉन हो जाएगा और र से रदरफोर्ड हो जाएगा। इस तरह आप कह सकते हैं कि प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने किया था। अगला है नाच, यहाँ पे न से न्यूट्रॉन हो जाएगा और च से चंडविक हो जाएगा। इस तरह आप कह सकते हैं कि न्यूट्रॉन की खोज चंडविक ने किया था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ऐसे ही बेहतरीन ट्रिक्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।